चील एक ऐसा पक्षी है जो अपने शिकार को लगभग 7 से 8 मीटर दूर से देख सकती है और तेज रफ्तार से अपने शिकार को पकड़ लेता है। चील 5 से 6 किलो तक वजन हो सकता है और यह लगभग 300 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से उड़ सकती है। चील चूहे, कीड़े, मछलियाँ, छोटे पक्षी और सांप आदि शिकार करता है। चील काफ़ी खतरनाक हो सकते हैं। जब किसी छोटे पक्षी या किसी जीव को पकड़ लेता है तो उसके चंगुल से बच नहीं सकता। चील अपने वजन से ज़्यादा 6 से 5 किलो वजन के शिकार को उड़ा ले जाता है।